हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल जायका विद माहिन एंड गुलफशाह। सो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हो आप लोग अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। सो फ्रेंड्स, आज माहिन जी आप सबके लिए लेके आई हैं बहुत ही टेस्टी एंड डिलीशियस क्रिस्पी क्रंची अनियन रिंग्स स्नैक्स की रेसिपी, जो बहुत ही यमी एंड टेस्टी है, बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ही ईजी एंड क्विक मेथड है इसको कुक करने का। एंड सबसे अच्छी बात तो ये फ्रेंड्स, रमज़ान आ रहे हैं, रमज़ान शरीफ में आप इसको बनाएं। अनियन के कुछ न्यू तरह के स्नैक्स है, ये रिंग स्नैक्स हैं, ये आप इसको मस्त बनाएं और ज़रूर सबको खिलाएं। इंशाल्लाह सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, चलिए आइए हम फटाफट से इसके इंग्रेडिएंट देख लेते हैं, ज़्यादा हम देर नहीं करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, मैं आप सबसे सॉरी बोलना चाहूँगी कि जो एक दिन छोड़ के हमारी जो रेसिपीज़ आप तक के आती थी, तो इधर थोड़ा सा हमारा शेड्यूल थोड़ा सा बिजी है, इसलिए एक दिन छोड़ के हमारी रेसिपीज़ आप तक नहीं आ पा रही हैं। इसके लिए आई एम रियली वेरी सॉरी फ्रेंड्स। शायद कुछ टाइम तक ऐसे ही रहे। इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगी आपको ये सब शिकायतें ना मिले। देखिए फ्रेंड्स, इंग्रेडिएंट में मैंने सबसे पहले यहाँ पर 6 अनियन ली है। देखिए इस तरह की, इसको मैंने छील के अच्छे से धो लिया है। 6 हैं, आप अपने जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनके अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। एंड पाउडर स्पाइसेस में मैंने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून सॉल्ट लिया है, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, 2 स्पून मैंने यहाँ पर ऑरिगेनो लिया है, एंड 1.5 टी स्पून मैंने यहाँ पर चिली फ्लेक्स लिए हैं। ये सब मैं अनियन की बेस पे मैंने लिया है। एंड हाफ कप मैंने यहाँ पर मैदा लिया है, मेजरमेंट वाला जो कप होता है। एंड 3 टेबल स्पून मैंने यहाँ पर कॉर्न फ्लोर लिया है, रेगुलर यूज जो स्पून होते हैं उसके मेजरमेंट से। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर कुछ फ्रेश कोरिएंडर लीव्स ली है। 1 टीस्पून मैंने यहाँ पर गार्लिक लिया है। गार्लिक लेके बिल्कुल महीन मैंने इसको चॉप कर लिया है। अगर आपके पास गार्लिक पाउडर है तो आप उसी का यूज़ कर लीजिएगा, इसमें गार्लिक पाउडर ही डलता है। अगर आपके पास नहीं है तो जिस तरह से मैंने किया है, गार्लिक को छील के इसको ग्रेट कर लिया या महीन चॉप कर लिया है, आप इस तरह से भी डाल सकते हैं। और देखिए फिर मैंने यहाँ पर ब्रेड क्रम्स लिया है, इसमें हम कोट करके फ्राई करेंगे। तो चलिए आइए चलते हैं हम आगे। तो देखिए, जो हमने अनियन ली थी इसको हमें किस तरह से चॉप करना है हम आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक फ्लैट प्लेटफॉर्म पर हम अनियन को इस तरह से रिंग्स की शेप में काटेंगे। बहुत चौड़ा नहीं, बहुत पतला नहीं। देखिए जिस तरह से मैंने रिंग्स की विड्थ रखी है, देखिए इस तरह से रखना है हमको। देखिए हाथ से भी आप करके काट सकते हैं, बहुत केयरफुल होकर कीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से हमें कर लेना है। इसके हमें सिर्फ अनियन जो है इसके ना रिंग्स चाहिए, हमें जो साइड में गोल गोल से रिंग है ना, राउंड राउंड, सिर्फ वो चाहिए। देखिए मैं आपको एक और अनियन को इस तरह से कट करके दिखा रही हूँ, और बहुत ही अच्छे बनते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही मज़े के बनते हैं, बहुत ही इजी बन जाते हैं। और इसको आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं। कैसे आप स्टोर कर सकते हैं मैं आपको आगे बताऊंगी इस चीज़ के लिए। देखिए इस तरह से, बहुत ज़्यादा चौड़ा नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, सारे रिंग्स को मैंने कट कर लिए हैं। अब इसको हमें रिंग्स कैसे अलग करने हैं, जो ये बीच वाला पोर्शन है अनियन का, देखिए ये इसका हमें यूज़ नहीं करना है, इसको हम निकाल रहे हैं। देखिए इस तरह से, इसको हमें फेंकना नहीं ना, इसको हम स्टोर करके रख देंगे। हम और भी रेसिपीज़ में इसको यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए एक एक रिंग को हम अलग कर रहे हैं, बहुत केयरफुल होकर कीजिएगा, रिंग्स जो है वो ख़राब नहीं होने चाहिए। देखिए 1 बाय 1 सारे इसके रिंग्स को मैं इस तरह से अलग कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कितने इजीली इसके रिंग्स अलग हो जा रहे हैं। और जो इसका बीच का पोर्शन है इसको आप दूसरी रेसिपी में यूज़ कर लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, सारे रिंग्स को मैंने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिए हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं 2 स्पून मैदा, 2 टेबल स्पून मैदा। इसको डाल के इसको हमें हल्का सा कोटिंग करनी है। फ्रेंड, जो मैदा आपको मैंने हाफ कप दिखाया था उसको मैंने नहीं यूज़ किया, उसको हम बैटर बनाने में यूज़ करेंगे। ये मैंने अलग से 2 टेबल स्पून मैदे का यूज़ किया है, इसमें हम मैदे की कोटिंग करेंगे। देखिए इस तरह से खूब अच्छी तरह से मैं बोल को अच्छे से मैंने हिलाते हुए अच्छे से मैदे को कोट कर लिया है। तो देखिए जो अनियन के रिंग्स हैं उसमें अच्छे से मैदा कोट हो चुका है। अब हम क्या करते हैं, इसके 1 बाय 1 सारे पीसेस को हम इस तरह से फैला के रख लेंगे। देखिए इस तरह से, देख सकते हैं आप, इजीली अच्छे से कोट हो गई है अनियन को मैदे में, खूब अच्छी तरह से कोट हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, सारे अनियन जो है वो मैदे में अच्छे ईजिली से कोट हो चुकी है। तो चलिए इसके आगे का हम प्रोसीजर देख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए फिर जो मैंने हाफ कप मैदा लिया था उसको हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब हम इसमें ही ऐड कर लेते हैं कॉर्नफ्लोर, जो मैंने दिखाया था आपको कितना है मैं आपको बता चुकी हूँ, उसको इसमें डाल देते हैं। एंड जो पाउडर स्पाइसेस हमने लिए थे उसको हम इसी में ऐड कर लेते हैं। नमक एंड मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग दीजिएगा।
और धनिया मैं डाल रही हूँ एंड गार्लिक। अगर आपका पाउडर है तो आप पाउडर डाल दीजिएगा, गार्लिक पाउडर। अगर नहीं है तो इस तरह से आप लहसुन को ग्रेट करके डाल दीजिएगा। तो देखिए फिर इससे मिक्सचर बनाने के लिए हमें बिल्कुल चिल्ड वाटर का यूज़ करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर 1 कप चिल्ड वाटर लिया है। ऐसे तो 1/4 कप मैंने लिया है मेजरमेंट वाले जो कप होते हैं उसके बेस से। अगर आपके पास मेजरमेंट वाला कप नहीं है तो जो चाय पीने वाले कप होते हैं रेगुलर वाले छोटे वाले, उसके मेजरमेंट से मैंने यहाँ पर अभी 2 कप डाला है। देखिए इस तरह से इसको डाल के अच्छे से हम मिक्स कर ले रहे हैं। तो पानी थोड़ा सा कम था फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी और लिया है। एज टोटल रिक्वायरमेंट देखी जाए जो मेजरमेंट वाला जो 1/2 कप होता है उसको मैंने डाला है। देखिए तो थोड़ा सा मैंने बचा लिया था, मैं आपको थोड़ा थोड़ा डाल के पानी दिखा रही हूँ इसलिए ताकि आप कंफ्यूज ना हो। और इसको अच्छे से हमें बीट करते हुए इस तरह से कंसिस्टेंसी इसकी लानी है। देखिए इसी तरह से फ्रेंड इसकी हमें कंसिस्टेंसी रखनी है। अगर हम बहुत ज़्यादा पतला कर लेंगे ना तो इसमें कोटिंग नहीं होगी, और जब बहुत ज़्यादा थिक कर लेंगे तो फिर क्रंची नहीं बनेंगे। तो देखिए जो मेजरमेंट वाला कप होता है 1/2 कप मैंने यहाँ पर लिया था पानी। अगर आपके पास ये ना हो तो जो कॉफ़ी मग होता है इसको थोड़ा सा खाली आप ले लीजिएगा। इतना मैंने पानी का यहाँ पर यूज़ किया है। तो चलिए आइए अब हम आगे का प्रोसीजर देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड जो ये मैंने अनियन के रिंग्स रखे थे कोड किए हुए, इसको हम 1 बाय 1 लेते हैं और कैसे इसको हमें करना है हम आपको आगे दिखाते हैं। तो चलिए आइए चलते हैं हम। तो देखिए फर्स्ट हम जो रिंग है इसको हम बैटर में डालेंगे एंड देन ब्रेड क्रम्ब में कोट करेंगे। देखिए मैं आपको करके दिखाती हूँ। मैं यहाँ पर फोर्क वाली चम्मच का यूज़ कर रही हूँ ताकि जो एक्सेस जो मिक्सचर है वो निकल जाए। देखिए इस तरह से 1 बाय 1 एक रिंग मैंने इसमें डाला है। इसका एक्स्ट्रा जो मिक्सचर है उसको हम देखिए इस तरह से हल्का सा हिलाते हुए इसको हटा देते हैं एंड अब हम इसको कोट कर लेते हैं ब्रेड क्रम्ब्स में। देखिए इस तरह से उठा के हम क्रम्ब्स को इसके अंदर इसके ऊपर डाल रहे हैं और हल्का सा दबाते हुए इसको अच्छे से हम रिंग्स में लगा ले रहे हैं। देखिए इस तरह से खूब अच्छी तरह से हमें कोटिंग कर लेनी है। अगर फर्स्ट राउंड में ना ये लगे तो आप इसको दोबारा से मैदे वाले जो मिक्सचर है इसमें डाल सकते हैं एंड अगेन ब्रेड क्रम्ब में डाल दीजिए तो ये इजली लग जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स अच्छे से इजली लग गया है ना ये ब्रेड क्रम्ब में। इसको हम निकाल के अलग प्लेट में रख देते हैं। तो आइए हम आपको और दिखा देते हैं इस तरह से बना के। तो देखिए फ्रेंड मैंने यहाँ पर 1 रिंग डाला है। इस तरह से मैंने इसको अच्छे से कोट कर लिया है रिंग में मैदे के घोल में। अब हम डाल रहे हैं इसको ब्रेड क्रम्ब में, हाथ से इस तरह से हल्के हल्के से दबाते हुए इसको हम क्रम्ब्स में कोट कर ले रहे हैं। बहुत ध्यान से कीजिएगा, जो रिंग है वो बिल्कुल भी टूटे ना अनियन रिंग। देखिए इस तरह से हल्का सा दबाते हुए हम ब्रेड क्रम्ब में देखिए इस तरह से हम इसको लगा ले रहे हैं ना। कितना ही इजी लग गया है। इसी तरह से हमें सारे बना लेने हैं। सो देखिए फ्रेंड्स इसी तरह से मैंने सारे रिंग्स को तैयार कर लिया है। और सो फ्रेंड्स मैंने आपसे ये कहा था कि हम इसको ईजिली स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो इसको हम ऐसे रख सकते हैं कि जो ये रिंग्स हैं इसको हम एयर टाइट कंटेनर में या जिपर बैग में रख कर इसको अच्छे से सील करके हम फ्रीज़र में 2 से 3 हफ्ते तक के हम इसको स्टोर करके रख सकते हैं। जब आपको खाने का मन हो इसको आप निकालें 10 मिनट पहले एंड गरम गरम तेल में फ्राई करें एंड एंजॉय करें। सो चलिए आइए फिर जब हम आगे का देख लेते हैं स्टेप। तो अब हम चलते हैं फ्राइंग की तरफ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अपने पैन में ऑयल डाल लिया है। ऑयल को हम अच्छे से पहले खूब अच्छे से गर्म कर लेते हैं, उसके बाद मीडियम फ्लेम करके जब हम इसमें रिंग्स डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ऑयल जो है हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें 1 बाय 1 रिंग डाल देते हैं। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पर मीडियम कर लिया है क्योंकि अगर हम बहुत ज़्यादा गर्म तेल में डालेंगे ना तो ये जल्दी से जल जाएंगे। तो हम इस तरह से नहीं करना है, ऑयल को गर्म करके मीडियम फ्लेम कर लेना है जब हमें इसको डालना है। तो देखिए सारे रिंग्स हम थोड़े थोड़े करके डाल रहे हैं, रिंग 1 बाय 1 जितने पैन में आ जाए। देखिए इस तरह से 1 बाय 1 मैंने रिंग्स डाले हैं इसमें। इसको हम गोल्डन एंड क्रिस्प होने तक के अच्छे से फ्राई होने देंगे और बहुत ही अच्छे लगते हैं। अभी हमें इसको टच नहीं करना है। तो देखिए ये हल्का सा ऊपर फ्लोट होने लगे ना, तो अब हम इसको कर देते हैं फ्लिप। देखिए माशाल्लाह से फ्रेंड्स एक साइड से अच्छे से गोल्डन हल्का हल्का सा कलर आ रहा है ना। इसी तरह से मीडियम फ्लेम पर हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं गोल्डन एंड क्रिस्प होने तक मीडियम फ्लेम पर। सो देखिए फ्रेंड्स इसको मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है चलाते हुए, बहुत ही अच्छे से गोल्डन क्रिस्प हो चुके हैं ये। अब हम इसको एक स्ट्रेनर की हेल्प से निकाल लेते हैं। सारा इसका जो एक्सेस ऑयल है सारा हम इसका ड्रेन कर लेते हैं। देखिए इजीली बन गए ना। अब इसको हम एक टिश्यू पेपर में निकाल देते हैं ताकि जो इसका एक्सेस ऑयल है सारा रिलीज हो जाए। सो इसी तरह से हम सेकेंड बैच भी कर लेते हैं। देखिए 1 बाय 1 हम सारे रिंग्स को डाल देते हैं मीडियम ऑयल में। देखिए अभी हम इसको टच नहीं करना है, जब हल्का सा ये ऊपर फ्लोट होने लगे तब हम इसको करेंगे टच। तो देखिए फिर इसको भी मैंने अच्छे से चलाते हुए
हल्का हल्का सा खूब गोल्डन क्रिस्प फ्राई कर लिया है। इसको भी हम टिश्यू पेपर में निकाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारे टेस्टी से अनियन रिंग्स। तो चलिए आइए अब हम आपको इसको सर्व करके दिखाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी टेस्टी डिलीशियस क्रिस्पी एंड क्रंची अनियन रिंग्स, जो बहुत ही टेस्टी एंड डिलीशियस बने हैं, जिसको मैंने टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। आप इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर लीजिए एंड टोमेटो केचप के साथ आप इसको सर्व करें। बहुत ही टेस्टी लगेंगे ये। टी टाइम में या कोई मेहमान आ जाए जब, या फिर रोज़े इफ्तार के टाइम पे आप इसको बनाएं, बहुत ही ज़्यादा सबको पसंद आने वाली है। प्याज की पकौड़ी तो आपने बहुत खाई होंगी, लेकिन इस बार आप अनियन से कुछ नई चीज़ ट्राई करें, अनियन रिंग्स बनाएं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं, जायका विद माहिन एंड गुलाबशाह हम 2 लोग का कंबाइंड चैनल है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है माहिन जी, जो बहुत टेस्टी सी रेसिपीज़ आप सबके लिए लेके आती है, बहुत अच्छी डिशेस बनाती हैं। एंड ये देखिए फ्रेंड्स, ये है गुलाबशाह, यानी कि मैं जो वॉइसिंग एंड एडिटिंग करती हूँ, ताकि माहिन जी की रेसिपीज़ को आप लोग अच्छे से समझ सकें एंड समझ के अपने घर में इजीली कुक कर सकें और बहुत ढेर सारी तारीफ़ें लूट सकें। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से अच्छी रेसिपीज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके ऑप्शन ऑल पे क्लिक करके बेल आइकन पे ज़रूर हिट करें, ताकि हमारे वीडियोस के सारे नोटिफिकेशंस आपसे सबसे पहले आएँ। सो मिलते हैं फ्रेंड्स हम आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ। जब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, सबको अस्सलाम वालेकुम।